इस दुनिया में ना हमको लगता है कि जो हो रहा है वो ऐसे हो रहा है या हमारी अकॉर्डिंग के लिए नहीं हो रहा है। पर ये जो दुनिया है ना वो नेचर से चलती है और ईश्वर को सब मालूम है कि आपके लिए क्या सही है क्या गलत है। इसलिए जो हो रहा है उसको होने दीजिए और जो होने वाला है उसकी प्रतीक्षा कीजिए। इस सफ़र का मज़ा लीजिए, ना कि मंजिल की राह देखिए।